बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मुदस्सिर हुसैन है और आप देख रहे हैं वेटनरी इनसाइट्स है। दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का सेशन ख़ास तौर पर फार्मर हजरात की डिमांड के ऊपर शुरू किया है, क्योंकि बहुत सारे फार्मर हजरात की डिमांड थी कि उनको सही एथनो वेटनरी जो प्रैक्टिसेस हैं उनके बारे में आगाह किया जाए। एथनो वेटनरी प्रैक्टिसेस का मतलब है कि जो होममेड रेसिपीज़ हैं, मसलन जो घर पे आप लोग कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके इस्तेमाल के साथ आप लोग अपने घर पे रेसिपी तैयार करके एनिमल्स की ट्रीटमेंट कर सकते हैं, और कौन कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें आप लोग देसी अद्वियात या देसी चीज़ें जो हैं उनको इस्तेमाल करके एनिमल की ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो एथनो वेटनरी प्रैक्टिसेस के ऊपर सेशंस बहुत ज़्यादा होंगे, क्योंकि ये काफ़ी सारे होममेड रेसिपीज़ हैं और काफ़ी सारी एनिमल की डिजीज़ हैं जिनके अंदर होममेड रेसिपीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये वाला सेशन स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को एक ये गाइडलाइन देता जाऊं कि आप लोगों ने घर पे ये चीज़ें बनानी तो हैं, लेकिन आप लोगों ने डॉक्टर के मशवरे के साथ, मुस्तनद वेटनेरियन के मशवरे के साथ ये चीज़ें इस्तेमाल करनी है। फ़र्ज़ करें एक एनिमल को एक सवीर किस्म की डिज़ीज़ है, उसको ख़तरनाक डिज़ीज़ है, तो आप लोग अपनी घर की मेडिसिन यूज़ करके अपना टाइम वेस्ट कर लेंगे और एनिमल का भी नुकसान कर देंगे। तो इन चीज़ों से भी बचना है। जिस जगह पे जो चीज़ इस्तेमाल होनी चाहिए उसको उसी जगह पे इस्तेमाल करना है, ताकि एक तो टाइम सेव हो और दूसरे नंबर पे अगर कोई ऐसी डिज़ीज़ है जो इंजेक्टेबल्स या एलोपैथी मेडिसिन के साथ ट्रीट होनी चाहिए तो उसको उसी मेडिसिन के साथ ट्रीट करें। ये ना करें कि आप लोग अपना टाइम वेस्ट करते जाएं और जब एक केस एक एनिमल एक डॉक्टर के पास पहुंचे तो वो नियर टू डेथ हो, तो फिर इलाज का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि एक डॉक्टर ही बेहतर तौर पर बता सकता है कि आप लोग इस पेशेंट को कौन सी मेडिसिन देंगे, कौन सी होममेड रेसिपी देंगे तो ये रिस्पॉन्स करेगा और इसकी हेल्थ बेहतर हो जाएगी। तो आज का जो फर्स्ट सेशन है एथनो वेटनरी प्रैक्टिसेस का, उसमें हम आपको एक रेसिपी बताएंगे जो आप लोग घर पे तैयार कर सकते हैं, और ख़ास तौर पे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम की जो निज़ाम तनफ़्फ़ुस का प्रॉब्लम है, खांसी है और कुछ एनिमल्स हैं उनके नाक से रेशा चलती रहती है, तो इसके लिए ये चीज़ इस्तेमाल होती है। इसको टेक्निकली सलाइन इलेक्ट्री कहते हैं। और अब सलाइन इलेक्ट्री का जो फार्मूला है, सलाइन इलेक्ट्री की जो रेसिपी है, इसमें सबसे पहले नंबर पर आप लोग ठीकरी नशादर इस्तेमाल करेंगे, जो कि आप लोग आधा छटांग लेंगे, और दूसरे नंबर पर आप लोग कलमी शोरा इस्तेमाल करेंगे, उसकी भी क्वांटिटी 30 ग्राम आधी छटांग लेंगे। तीसरे नंबर पर मुलट्ठी लेंगे और ये भी आधी छटांग या 30 ग्राम लेंगे। ये तीनों चीज़ें आप लोग आधा छटांग या 30 ग्राम लेंगे। चौथे नंबर पर अलसी लेंगे और उसको भी पीसकर पाउडर बना लेंगे। होम्योपैथिक मेडिसिन बेलाडोना के नाम से आती है, वो 5 ग्राम इसमें डालेंगे। तो आप लोगों को ये 5 चीज़ें बताई हैं। सबसे पहले ठीकरी नशादर आधी छटांग, दूसरे नंबर पर कलमी शोरा आधी छटांग, तीसरे नंबर पर मुलट्ठी आधी छटांग, चौथे नंबर पर 60 ग्राम अलसी लेनी है, पाँचवें नंबर पर आप लोगों ने बेलाडोना 5 ग्राम लेना है। ये सारी चीज़ें आप लोगों ने पीस लेनी है और उसके बाद इसके अंदर शीरा डालना है। शीरा आप लोगों ने हस्बे ज़रूरत डालना है, उसकी इतनी क्वांटिटी डालनी है कि ये इसकी शक्ल एक गुलकंद की शक्ल में आ जाए। तो इसकी डोज जो है वो आप लोग एक नॉर्मल एनिमल के लिए 60 से 100 ग्राम दिन में एक बार इस्तेमाल करेंगे। तो ये तो थी आज की एथनो वेटनरी प्रैक्टिस जो पहले नंबर पर आप लोगों के साथ शेयर किया। और वीडियो ख़त्म करने से पहले आप लोगों को एक दफ़ा फिर ये बात बताता जाऊं कि आपने जो भी एथनो वेटनरी मेडिसिन यूज़ करनी है, होममेड रेसिपी यूज़ करनी है, वो आप लोगों ने अपने डॉक्टर के मशवरे के साथ इस्तेमाल करनी है। उम्मीद है आप लोगों को आज का सेशन पसंद आया होगा। मज़ीद ऐसी ही इंफॉर्मेशन और सेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुँच सकें। अपना ख्याल रखेगा और हमारे इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।